हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दिस इज़ मनीष अग्रवाल। तो आज हम जा रहे हैं जिब्बी। जिब्बी पड़ता है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में, जो अराउंड औथ टनल से अराउंड 60 किलोमीटर की दूरी पे है। तो जिब्बी पहुंच के सबसे फर्स्ट हमने विजिट किया जिब्बी वाटरफॉल। जिब्बी वाटरफॉल मार्केट से अराउंड 600 मीटर की दूरी पे था और यहाँ पर काफ़ी अच्छा फ्रेशनेस फील हुआ यहाँ पर आके। तो दोस्तों, मिनी थाईलैंड जिब्बी वाटरफॉल से अराउंड 500 से 600 मीटर की दूरी पे था और काफ़ी अच्छा ये व्यू पॉइंट था यहाँ पे। यहाँ ठहरे जिब्बी हाइट्स और सामने क्या मस्त नज़ारा है इस होम स्टे का, देखिए। तो अब निकल रहे हैं, यहाँ से निकलते हैं जिलोरी पास के लिए और वो जिब्बी वाटरफॉल वहाँ पर है। तो दोस्तों, डे 2 में हम निकल गए जलोरी पास के लिए। जलोरी पास जिब्बी मार्केट से अराउंड 16 किलोमीटर की दूरी पे था और यहाँ से 2 ट्रैकिंग पॉइंट स्टार्ट होते हैं हमारे, सेरोस्कर लेक और दूसरा रघुगर फोर्ट। तो सबसे फर्स्ट हमने सेरोस्कर लेक के लिए हमने ट्रैकिंग करी। ये ट्रैकिंग अराउंड हमें पड़ गई अराउंड 1.5 आवर हम पहुँच गए और यहाँ के काफ़ी अच्छा एक टेम्पल और एक काफ़ी अच्छा व्यू यहाँ पे दिखे और एक लेक, काफ़ी प्यारे लेक थे। तो काफ़ी अच्छा यहाँ पे फील और व्यू हुआ और हमने इसको एंजॉय किया काफ़ी। कहाँ की शूटिंग है। तो सेकंड ट्रैकिंग हमने की रघुगर फोर्ट की है। रघुगर फोर्ट अराउंड 3 किलोमीटर की ट्रैकिंग थी, अप्रोक्स 3 किलोमीटर की ट्रैकिंग थी और एंड में जाके ट्रैकिंग थोड़ी सी ना डिफ़िकल्ट पड़ी क्योंकि थोड़ी सी खड़ी चढ़ाई थी, बट ये भी हमने कवर कर लिया और एंड में पहुँच के हमें 360 डिग्री का एक बेस्ट व्यू दिखा। और ये दोनों ट्रैकिंग हमने आज एक ही दिन में कंप्लीट कर ली और काफ़ी अच्छा यहाँ के व्यू और काफ़ी अच्छा एक पॉइंट दिखा। तो इस तरह से हमारी जिब्बी की ट्रिप कंप्लीट हुई। और थैंक्स फॉर वाचिंग एंड कैसा लगा आपको मिनी ब्लॉग। तो डेफिनेटली आप इसको कमेंट करिए और डेफिनेटली मेरे चैनल को करिए सब्सक्राइब। एंड थैंक्स फॉर वाचिंग।